ये शरारती बंदर अपनी शरारतों की वजह से एक नाले में गिर जाता है, जिसकी वजह से बेचारा वहां पर बहुत ही बुरे तरीके से फंस जाता है। जैक नामी शख्स इस बंदर को निकालने की कोशिश करता है। काफी मेहनत के बाद इसको बाहर निकाल देता है। निकालने के बाद वो इस बंदर को एडॉप्ट कर लेता है और अपने साथ घर ले जाता है। घर ले जाने के बाद इसकी बहुत ही अच्छे तरीके से देखभाल करता है और वक्त के हिसाब से इनका रिश्ता काफी ज्यादा मजबूत हो जाता है। यार से इस बंदर का नाम चीकू रख देता है और वक्त गुजरने के साथ साथ चीकू काफी ज्यादा बड़ा हो जाता है और घर के पेट्स के साथ भी चीकू की बहुत अच्छी दोस्ती हो जाती है। चीकू अपनी लाइफ को काफी एंजॉय कर रहा होता है। चीकू के शौक भैया बड़े निराले होते हैं। उसको म्यूजिक का काफी ज्यादा शौक होता है। आखिरकार किस्मत का खेल ऐसा होता है कि ये नाले में से निकला हुआ बंदर कुछ ही टाइम में जैक का बिजनेस पार्टनर बन जाता है और अब जैक और चीकू दोनों साथ बिजनेस करते हैं। जैक और चीकू की दोस्ती को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक लाजमी करें।